एंजल नंबर्स एंजल्स द्वारा दिए जाते हैं, जिन्हें इस्तेमाल करके ज़्यादातर समस्याएं दूर हो जाती हैं। इस्तेमाल करने के अनेक साधन हैं, जैसे इन्हें शरीर पर कहीं भी नीले या काले रंग की स्याही वाले पेन से लिखें या स्टिकर पर नंबर लिखकर शरीर या टांग पर चिपकाएं। हाथ से हवा में नंबर लिखकर भी शरीर पर, भोजन पर, पानी पर या संबंधित जगह पर डालते हुए मनोकामना मांगें। कागज़ के टुकड़े पर नंबर लिख कर रखें। उस नंबर के ऊपर पानी का गिलास या खाने की चीज़ें, भोजन की थाली रखकर 5 मिनट बाद खाएं पिएं। पानी एक एक घूंट करके पूरे दिन पीते रहें। हर घूंट दवा की खुराक का काम करती रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक्स, व्हीकल्स, मशीनों, वाटर फिल्टर्स आदि से संबंधित नंबर्स उन पर पेन से लिखें या स्टिकर पर नंबर लिखकर चिपका दें। मिटने पर उसी के ऊपर फिर से लिख सकते हैं। पुरानी बीमारी है या ज़्यादा तकलीफ है तो उससे संबंधित नंबर्स कई बार लिखकर इस्तेमाल करें। एक बार में जितने चाहे नंबर्स इस्तेमाल कर सकते हैं। जल्दी असर पाने के लिए एक शीट पर नंबर्स लिखें, उस पर पानी का गिलास रखें, ऊपर भी मोटे कागज़ पर नंबर्स लिखकर उलटकर वो कागज़ रखें, नंबर्स पानी की तरफ रहे। रोग से संबंधित कारण वाले नंबर्स भी डालें ताकि रोग पूरी तरह ठीक हो सके। जैसे सिर दर्द है तो माइग्रेन, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज, गैस, स्ट्रेस और ब्रेन को बैलेंस करने वाला नंबर भी एक साथ कागज़ के टुकड़े पर लिखें और उस पर रखा पानी और भोजन लें। पानी कम रहने पर उसी बर्तन में फिर से डालते रहें। पूरी तरह रोग ठीक होने तक करते रहें। एंजल नंबर्स को ज़्यादा असरदार बनाने के लिए बेस्ट है नॉन वर्किंग पैड पर नंबर्स लिखना। यानी अगर आप सीधे हाथ से काम करते हैं या लिखते हैं तो उल्टे पैर पर नंबर लिखें। अगर बाएं हाथ से काम करते हैं यानी लेफ्टी हैं तो दाईं टांग पर नंबर लिखें। शरीर के जिस हिस्से में दर्द या समस्या है उसका एंजेलिक नंबर उस भाग पर भी लिखें। इन नंबर्स की वाइब्रेशंस तुरंत फैलती हैं और 5 मिनट में पूरा असर दिखाना शुरू कर देती हैं। इन नंबर्स को कागज़ पर लिखकर, पानी रखकर पीने, स्टिकर पर लिखकर चिपकाने, डायरेक्ट लिखकर रखने और हाथ से हवा में लिखकर डालने आदि सारे उपाय एक साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन नंबर्स का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये केवल लाभ ही देते हैं। कठिन रोगों में डॉक्टर द्वारा बताए इलाज दवा के साथ ही इन्हें यूज़ करें ताकि जल्दी ठीक हों। इन नंबर्स का रेकी से कोई संबंध नहीं है। जो रेकी नहीं जानते वे बच्चे, स्त्री, पुरुष, हर आयु, धर्म, देश विदेश के सब लोग इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। एंजल्स के इन नंबर्स को लंबाई में, चौड़ाई में एक एक नंबर लिखकर नीचे लाइन खींचकर मेहंदी के कोण से, वाटरप्रूफ इंक से कैसे भी लिखकर इस्तेमाल कर सकते हैं।